सुंदर गांव में नदी के किनारे मोतियों से बना एक जादुई घर था। उस घर का नाम था मोती महल। उस घर की बड़ी बड़ी नीली आंखें थीं, लाल मुस्कान थी और वो सबको प्यार से देखता था। घर के चारों ओर रंग बिरंगे फूल खिले रहते थे। वहाँ एक प्यारी पीली चिड़िया रहती थी जिसका नाम था चिकी। चिकी रोज अपने सिर पर मोतियों की टोकरी रखकर मोती महल को सजाती थी। मोती महल बहुत खुश रहता था क्योंकि चिकी उसकी सबसे अच्छी दोस्त थी। हर सुबह चिकी नदी से चमकते मोती चुनकर लाती और घर की दीवारों पर लगाती। पास ही एक छोटी लाल चिड़िया टिंकू भी रहती थी। टिंकू सीढ़ी पर बैठकर गाने गाता और सबको हंसाता था। लेकिन उसी पेड़ पर ही काला कौवा रहता था जिसका नाम कालू था। कालू हमेशा चिकी और मोती महल की खुशी देखकर जलता था। वो सोचता, सब लोग इस घर की तारीफ करते हैं, मेरी कोई परवाह नहीं करता। एक दिन कालू ने शरारत करने की ठानी। रात के समय जब सब सो रही थी, वो धीरे से मोती महल के पास आया और दीवारों से कुछ मोती निकालकर नदी में फेंक दिए। सुबह जब चिकी आई तो उसने देखा कि घर के कई मोती गायब हैं। मोती महल उदास होकर रोने लगा। चिकी ने प्यार से कहा, दोस्त चिंता मत करो, मैं तुम्हें फिर से पहले जैसा सुंदर बना दूंगी। इतना सुनते ही नदी की सुनहरी मछली पानी से बाहर आई। उसका नाम गोल्डी था। गोल्डी ने कहा, मैंने रात को कालू कौवे को मोती फेंकते देखा था। ये सुनकर टिंकू गुस्सा हो गया। वो तुरंत उड़कर कालू के पास गया और बोला, तुमने ऐसा क्यों किया? दोस्ती और खुशी बांटने से बढ़ती है, छीनने से नहीं। कालू को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, मुझे माफ कर दो, मैं अकेला था इसलिए जलने लगा था। चिकी मुस्कुराई और बोली, अगर तुम अच्छे बन जाओ तो हम सब तुम्हारी दोस्त बन सकते हैं। फिर सबने मिलकर नदी से मोती इकट्ठे किए। गोल्डी मछली पानी में मोती ढूंढती, टिंकू उन्हें चोंच में उठाता और चिकी प्यार से घर पर सजाती। कालू भी मेहनत करने लगा। कुछ ही देर में मोती महल पहले से भी ज्यादा सुंदर बन गया। मोती महल खुशी से चमक उठा। उसने कहा, सच्ची दोस्ती वही होती है जहां माफी, प्यार और साथ हो। उस दिन की बात कालू कभी बुरा नहीं बना। अब वो भी रोज सबके साथ खेलता, गाने गाता और मोती महल की रक्षा करता। गांव के लोग उस जादुई घर को देखने आते और कहते, जहां प्यार और दोस्ती होती है वहां हर घर मोतियों की तरह चमकता है।